क्या आपको भी डेंटल ड्रिल से डर लगता है? आप कैविटीज़ का कोई सॉल्यूशन चाहते हैं बिना ड्रिल के? तो ये बॉटल आपके लिए है। SDF एक नॉन इन्वेजिव ट्रीटमेंट है जो कैविटीज़ को बढ़ने से रोकता है। यहाँ देखिए ये कैसे काम करता है। कैविटीज़ बैक्टीरिया से होते हैं जो टूथ एनामल को तोड़ देते हैं और छेद बना देते हैं। जब हम SDF लगाते हैं तो ये टूथ पे एक प्रोटेक्टिव लेयर बनाता है जो न केवल डीके को रोकता है बल्कि शुरुआती डैमेज को भी रीमिनरलाइज करने में मदद करता है। SDF कैविटीज़ को बदतर होने से रोकता है, यहाँ तक कि माइनर डीके को भी रिवर्स कर सकता है, वो भी बिना किसी दर्द के। अपने डेंटिस्ट से आज ही SDF के बारे में बात करें और अपनी मुस्कान को प्रोटेक्ट करें बिना किसी ड्रिलिंग के।